बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर हाजिर हुए हैं ऑटोमेटिक फन के साथ, नई वीडियो के साथ। हमारे साथ दोस्त मौजूद हैं असद भुट्टा, जुनैद जमशेद, कुरम शहजाद, फात फहीम और जुल्करनैन मसा। शुरू करेंगे फ्लिप से। यार थोड़ी उठाना, थोड़ी भाई यार बस काफी। ओके ओ नो नो आ जाए यार। मसाद किसकी बारी है? आपकी मसाद बारी मिल गया। आ जाए लेग मसाद मिल यार ये चम्मच यार, ये चम्मच हट भी जा। ये ओ चेक चेक मार। नहीं आज आप इधर हाँ ओके समझ यार होना था। अरे करो भाई, अब मेरी बारी। नहीं ओए ओए अभी नहीं है। क्योंकि आप ये ओए ये हमारी गेम का नाम ओए यार वाह ओए गिलास इधर इधर यार वाह मुंह में चले आओ इधर अरे मेरा ही हाल है भाई। आप ऐसा ओए यार ये नो दिखा तो रहा था देख। सारा उठा लो। ठीक एक मिनट बस। हाथ के अच्छा हाथ ज्यादा में लगी है। वो तो वीडियो में देखो। ना अच्छा मेरे खुद के लिए ओए कुछ ओ मैं तो उठा रहा था मेरे हाथ की यार सारी उठा रहे हो यार, हमारे लिए भी रखो कुछ ना कुछ। ओ मर गया फिकर मुक्ति के हाँ ठीक वाह इधर आ गए हम काली यस आप तो यार मैं मुसलमान हूँ ये देखो हाँ मुझे लगता है जुनैद ओ ऐसे नो ये प्लेट है तरफ तो भरे ना पहले दे जाते नहीं खड़े हो गए भैया ओए कैसे डाल हरिया मसाला हरिया मैं डाल चावल कैसे डाले ये अच्छा ये लो भाई यार, ये देखो बस हम ही लेकर भाई ये लो यार। क्या चावल जुनैद तेरी बारी ओ मसा क्यों नहीं आया हमारे मसाद ने माल उठा लिया माल ओए इसको यहाँ यार थी वैसे ठीक है ना, बस ठीक है बराबर बस ठीक। चले जी ओए भाई आप इसके अंदर आप उठा लें बस ये आप खाने करना है चावल थोड़ा सा चावल अच्छा ये थोड़ा सा चावल है, सही है। हमारी बारी आने दो। मैं पूरी उठा दूंगा। अब ये चावल सारे उसके होंगे जिसके अपने पाएगा मैं जुनैद भाई नहीं, मेरा हो गया। जुनैद भाई नहीं,